क्या नाम है इसका? कपिल। कपिल भी बजा रहे ना? कपिल नाम है इसका। पता नहीं है। सीखने में है। सीखने में है पर।
अरे एक बात बताओ, जब हम रोए तो हमारी आंखों से आंसू गिरे, लेकिन जब हम हंसे तो हमारे मुंह से दांत क्यों नहीं गिरते? अरे एक बात बताओ। दूसरे की गैर है ना, ये दूसरे पर भरोसा कर रहे हैं कि वो मर गए और नकल पे